तो कैसे हो भाई लोगों में फिर से आ गए शानदार ओबी वीडियो जिसमें कोई साउंड ग्लिच वगैरह नहीं आता है तो रही गेम कोई किसी घर में कोई भी साउंड का इशू नहीं है। ठीक है, बस डिस्कस कर दिया गया तो डाउनलोड के लिए आपको नहीं चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में बताया टेलीग्राम का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। ठीक है, 90 फीचर हो जाएगी एक बार अप्लाई करो कितने में इसको कोई दिक्कत नहीं। मेरे पास 19 ऐप है 32 फीट 64 फीट दोनों मिल जाएगी। तो टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो सारे लिंक यहाँ पर टेलीग्राम के लिंक है। ठीक है, अब प्यार भी भाई का है ना पुराना टेलीग्राम अकाउंट डिलीट हो चुका है तो मुझे बनाया सारे बंदे हटा सकते ज्वाइन हो जाओ जितने भी पुराने बंदे सब चले जाओगे। ठीक है, वैसे यही था लगाने का देख लो ऐसे मिल जाएगा वो 32 फीट 64 फीट दोनों। ठीक है, जौन से आपको लगानी है कॉपी कर लेना, चले जाना अपने एंड्रॉयड और वी वाले फोल्डर में जाके ऐसे अप्लाई टू रिप्लेस कर देना एक बार। ठीक है, एंटी रिसेट है एक बार लगा लो कितने इमेज को कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, फुल मक्खन चल रही है, कोई भी लैग वगैरह साउंड वगैरह कोई इशू नहीं है। ठीक है, डायरेक्ट गेम ओपन करना बिंदास कर लो मक्खन चल रही है। ठीक है, बस यही था आज के लिए, बाय।